बर्तन बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट पानीपाग को नहीं आईएमडी कला हाई अलर्ट वज्रपात सहित एसबू राज्यगुड़िक कुआपथर वर्षा हेब एसबू जिला सावधान मार्च में होईपरे बात्या प्रभाव आज भयंकर कालबैशाखी जनित वर्षा तेज जाना केउ जिला को सतर्क सूचना जारी कर केउ जिले में वज्रपात सह प्रबल वर्षार संभावना रही। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आप देखुं आज ताजा खबर तेज यह संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन जानापी वीडियो को शेष पर्यटन देखु ता पूर्व वीडियो को लाइक करूँ जदि पार्टी आपंकर सांगसाथी मानक वीडियो को शेयर करनी जदि फ्रेंड्स आपने आम ये चैनल नुआ ही वीडियो देखुं पूर्व केवे भी सब्सक्राइब करना तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करने सहित पाखे आसुवा बेल आइकन को बजाय रखि थांतु। तेबे आज राति ठारू राज्य में प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना कालबैशाखी जनित वर्षा नहीं पानीपाग विभाग केन्द्र पक्षर सूचना जारी कर सेपटे आईएमडी हाई अलर्ट तेज राज्य में होली पाग मेघुआ रहा सह किसी स्थान में स्वल्प वर्षा होली में किसी स्थान में स्वल्प वर्षा सह आकाश मेघुआ थिला तेज होली में पानीपाग विभाग वर्षा नहीं आकलन करुवा बेले सेमिति वर्षा देखा जाई नथिला। तेबे आज रातरू पुणी बदलिबो पाग राज्य हेब कुआपथर माड़ नुआपड़ा कलाहांडी कंधमाल सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंजर गोटे दुईटी स्थान में मध्यमरू प्रबल वर्षा संभव रही एही वर्षा कालबैशाखी जनित वर्षा हेब तेबे पवन बेग 50 ରୁ 60 किलोमीटर होई पारे बाकी उपकूल पश्चिम और दक्षिणांचल जिला पाग सुखिला रहिबाकु थिबा बेले आकाश मेघाच्छन्न रहिबो तेबे आज राति प्राय स्थिति बदली जिवो एनी सूचना देछि आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे मार्च 12 तारिख परठारु सामान्य परिवर्तन हेबो या परठारु उत्तर ओडिशार किछि स्थान रे मेघुआ रहिबा सह वर्षा हेबार संभावना रहिछि बोली आकलन करिछि पानीपाग विभाग। सेपटे वर्षा परे पुणी हेबो निया वर्षा पुणी बढ़िबो ताती अस्तव्यस्त करिबो जनजीवन सतर्क सूचना सतर्क रुहंतु एवं सुरक्षित रुहंतु।